بعد اندر ہو. کیا حال ہے آپ کا؟ ٹھیک ہے. کیا نام ہے آپ کا؟ زاہد بشیر. زاہد بشیر کہاں سے آئے آپ؟ سر میں میاں چنو سے. یہ سائیوال کے پاس ہے نا؟ جی سائیوال سے تقریباً آلموسٹ 80 کلومیٹر آ گیا. تو کیا کرتے ہیں آپ؟ میں جم آنر ہوں, جم ٹرینر ہوں. اچھا میرے خیال آپ سے میری فیس بک پہ بات ہوئی تھی. نہیں اپنی کال پہ بات ہوئی تھی. اچھا کال پہ بات. جی میں نے آپ کو بابر کا حوالہ دیا تھا, اسپورٹ بوائے جو. اوکے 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 اوکے. تو آپ کب سے شوق ہے آپ کو؟ مجھے بچپن سے شوق ہے, لیکن میں اس فیلڈ میں تقریباً آلموسٹ مجھے ہو گئے ہیں کوئی 3 سال ہو گئے ہیں. چھوٹے چھوٹے رول مل رہے ہیں. کہاں پہ؟ میں نے ایرانی ڈرامہ میں کام کیا ہے ایز اے باڈی گارڈ سلیم شیخ صاحب کے ساتھ. کافی ایپیسوڈ باڈی گارڈ یا اس طرح کے کیریکٹرس جو ہوتے ہیں وہ کوئی ایکٹنگ ایکٹنگ تو وہ سٹار تھا میرا کیریئر کا. تو اس کے بعد جگنو میں میں نے کیا ہے 2-3 ایپیسوڈ میں. اس کے بعد میں نے اے ٹی وی پہ کیا ہے, اس کے بعد اے پلس پہ کیا ہے اڑان ڈرامہ میں ایز اے مینیجر. جی شادی کس کا مینیجر تھا؟ ہاں یہ شادی ہال کا مینیجر تھا. ایک دن کا شوٹ تھا. ہاں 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 جی ٹھیک ہے ٹھیک ہے. کیونکہ اس پہ تو میں نے بھی کیا نا. اچھا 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 ٹھیک. ہاں میں اس کا علی کا مینیجر بنا ہوا. جی جی علی میرا شوٹ تھا اس دن. تھی میڈم تھیں اپنا کرن تعبیر تھیں. 3-4 کریکٹر اور تھے. ہاں لیڈنگ وہ کرن تعبیر کر رہی ہے اور ساتھ اور. اچھا تو کیا کرنا چاہتے ہیں آپ؟ سر مجھے کوئی بھی رول مل جائے میں انشاءاللہ کروں گا, اور خاص کر مجھے شوق ہے ویلن کے رول کا. جی مین ویلن. کیا بات کیا بات. یعنی کہ لیڈنگ رول. لیڈنگ رول لائک سکس پیک ایپس مسل شسل یہ وہ. اچھا سکس پیک ہیں آپ کے؟ ابھی تو نہیں ہے, میں 4 منتھ سے گیم چھوڑی ہوئی ہے. جم میں شفٹ کر رہا تھا, بڑا جم بنا رہا تھا. اچھا تو اس کی مصروفیت تھی, پھر میرا ایکسیڈنٹ ہو گیا کچھ 20 دن پہلے. تو ابھی میں دوبارہ گیم میں واپس آیا ہوں. ابھی کام نہیں کر رہے میرے جوڑ شوڑ ٹھیک سے. کافی برا ایکسیڈنٹ ہوا تھا. آگے جائیں تو اللہ کا شکر ہے کوئی میرے کو بو آ رہی ہے انجری. نہیں نہیں بالکل نہیں. تو پھر پیچھے پیچھے کو ہی جاتے ہیں یا ڈر لگ رہے ہیں؟ نہیں نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے. تو ٹھیک ہے انشاءاللہ ملاقات بھی ہوگی. جی ضرور انشاءاللہ. اور ابھی میں دوبارہ پھر آپ سے ملاقات کرتا ہوں اس آڈیشن کے بعد. ٹھیک ہے بیسٹ آف لک. تھینک یو تھینک یو. یہ چوری میں نے نہیں کی, چھوڑ دے مجھے. یہ چوری کی ہے میری سچائی نے, یہ چوری کی ہے میری مفلسی نے, یہ چوری کی ہے میری ایمانداری نے. پکڑنا تو اس کو پکڑیں جا کے, مجھے کیوں پکڑ رہے ہیں؟ چھوڑ دے مجھے, پلیز چھوڑ دے مجھے. کل کو جب میرا کوئی حق کھائے گا میں پھر چوری کروں گا, میں پھر ڈاکہ ڈالوں گا, پھر میں روٹی چراؤں گا. پلیز چھوڑ دے مجھے. پکڑنا تو معاشرے کے ان ناسوروں کو پکڑے جنہوں نے ہمیں چوری کرنے پہ مجبور کیا ہے. پلیز چھوڑ دے مجھے. پھر کوئی چوری نہیں کرے گا, پھر کوئی ڈاکہ نہیں ڈالے گا. چھوڑ دے مجھے, خدا کے لیے مجھے چھوڑ دے. اچھا کیا نام کیا بتایا آپ نے؟ زاہد بشیر. زاہد بشیر. اچھا یہ میں دوبارہ ضرور پوچھتا ہوں. جی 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 جی. مجھے تو یاد ہوتا ہے. ہاں جی. لیکن آڈینس کو یاد کرانے کے لیے جو آپ کو دیکھ رہے ہیں. جی جی. تاکہ انہیں بھی آپ کا نام یاد ہو جائے. جی دیکھیں آپ نے کہا کہ میں فلم اور مین لیڈنگ رول کرنا چاہتا ہوں, تو اس کی کچھ ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں. جی جی. بندہ اس معیار پہ بھی آئے تو. ہاں جی بالکل. کیونکہ پرفارمنس نظر آتی ہے ٹی وی پہ. ہاں جی. تو ابھی جو آپ نے پرفارم کیا اس میں تو مجھے بالکل قریب قریب بھی نہیں لگ رہا تھا کہ آپ اتنا بڑا رول جو ہے جو آپ نے کہا ہے وہ کر سکیں. کیونکہ ایک تو آپ نے بالکل فلیٹ کیا اسے. جی. ایکسپریشن نہیں ہے, باڈی لینگویج اس میں نہیں ہے, ڈائریکٹ ڈلیوری بھی آپ نے بالکل سیدھی سیدھی کی ہے. جی. ویریشن نہیں تھی اس میں. ٹھیک ہے. کہتے ہیں نا کہ ہاں ہاں میں نے کی ہے یہ چوری. ٹھیک. یہ چوری میں نے کی ہے, میری غربت نے کی ہے, یہ میری مفلسی نے کی ہے. یہ چوری پکڑنا ہے تو اسے پکڑو. کہیں پہ اوپر کہیں پہ نیچے, تاکہ پچھلا جملہ اگلا جملہ جو ہے اس کی پہچان بنے. ٹھیک ہے نا. تو اور کھل کے اس میں باڈی لینگویج کا استعمال, ہاتھوں کا یہ وہ ایکسپریشن. ٹھیک ہے نا. تو یہ چیزیں جو ہے نا وہ ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں. جی. ابھی جس طرح میں بیہائنڈ دا کیمرہ آپ کو بتا رہا تھا کہ ایکٹنگ جو ہے اتنے پرسینٹ یہ ہے اتنے یہ اتنے یہ, تو وہ ریکوائرمنٹ پوری کرنی پڑتی ہیں آپ کو. ڈائلاگ کے ساتھ باڈی لینگویج اور ایکسپریشن کو جب پیرلل نہیں لے کے چلیں گے. جی جی. ٹھیک ہے نا. تو وہ ایکٹنگ تو نہیں کر پائیں گے پھر. اس میں تھوڑا سا نا
प्रॉब्लम होगा। तो मेहनत की बड़ी जरूरत है भैया जी जी। अगर तो इस काम को आपने ज्वाइन करना तो इसके लिए आप थोड़ी सी मेहनत करें फिर जी। ठीक है, अगर बॉडी गार्ड और छोटे मोटे कैरेक्टर्स बस आते जाते इतने में खुश रहना तो वो उसके लिए ठीक है, उसमें खुश नहीं है, उसमें खुश नहीं है तो फिर आप थोड़ी सी मेहनत करें। देखो ना, ये आपने अपना खूबसूरत जो महल बनाया है उसके लिए मेहनत की है आपने, स्ट्रगल की है, पता नहीं कितनी दिन रात एक्सरसाइजें की हैं, ठीक है ना। तो इसी तरह एक्टिंग जो है ये बहुत वसी फील्ड है और बहुत गहरी फील्ड है जी, ठीक है ना। इसको इसकी गहराई तक आज तक कोई नहीं पहुंच सका। जो 100 साल का भी एक्टर है और बहुत बड़ा नाम है वो भी कहते हैं कि मैं तो अभी शुरू कर रहा हूँ भाई, मुझे नहीं पता इसकी गहराई। इल्म है, इल्म तो सारी उम्र सीखता रहता है, इल्म इंसान का खत्म नहीं होता, वो सीखता है। ये भी एक बहुत बड़ा इल्म है बिल्कुल। तो सीखने को अगर कोई जगह मिले तो इसको सीखो जरूर जी, अगर करना है तो जी। नहीं करना, शौक के तौर पर रखना है, समझ के फिर चलने दो। ओके, बेस्ट ऑफ लक, इंशाल्लाह मुलाकात होगी। थैंक यू। क्या नाम है आपका? सुहेब। नवीद। नवीद, तो एक्टिंग का कितना शौक है? शौक है काफी, कभी किया भी है? ऑडिशन ये है मतलब ऐसे वो जैसे गवर्नमेंट यूज के नहीं हुए थे, वो बॉल वालों के हुए, इस तरह बॉल वालों इस तरह, लेकिन काम नहीं मिला। क्यों? स्पोर्ट नहीं करते। टैलेंट की कमी है? स्पोर्ट नहीं करते। नहीं तो टैलेंट की जो कमी है उसको पूरा करें, कोई टेबलेट्स खाएं, कोई कैप्सूल खाएं या कोई इस तरह की चीज़ें लें जिससे वो कमी पूरी हो। मैं टैलेंट है, स्पोर्ट नहीं करते। टैलेंट है लेकिन स्पोर्ट कौन नहीं करते? घर वाले नहीं करते? घर वाले करते हैं, बाइंड मसल कोई प्लेटफॉर्म वगैरह नहीं है जिसमें बनाया जाए। देखो बेटा, बात पता क्या होती है, जो लोग काम करते हैं ना उन्हें आर्टिस्ट चाहिए होते हैं। अगर आप पास टैलेंट है तो ज़रूर आपको लेंगे, क्यों नहीं लेंगे। अगर आपको काम नहीं मिला कहीं से, इट मीन्स कि आप उनके मैार पे पूरा नहीं उतरे, ऐसे ही है ना। तो शौक होना और बात है, टैलेंट होना और बात है। टैलेंट तो हर इंसान के अंदर होता है, एक्टर हर इंसान है। आपको पता है आप डेली एक्टिंग करते हैं सुबह से लेकर रात तक, आपको 50 बंदे रोज मिलते हैं, 50 बंदों के साथ आप एक्टिंग कर रहे होते हैं, करते हैं ना। तो यही ड्रामे में करनी होती है, लेकिन इस एक्टिंग और उस एक्टिंग में थोड़ा सा फर्क है, वो फर्क मैं बाद में आपको बताऊँगा क्या है। ठीक है डैड, मैंने कुछ गलत नहीं किया, बस इसको इसकी औकात याद करवाई। क्योंकि यहाँ लोग सिर्फ उसी की इज्जत करते हैं जिससे डरते हैं, और जिसे नहीं डरते उसकी इज्जत सरे बाजार उतार कर उसके हाथ में पकड़ा देते हैं। और मैं नहीं चाहता कि कल को किसी का हाथ मेरे गिरेबान तक पहुँचे। क्या नाम बताया था? जुहेब नवीद। जुहेब नवीद, वेरी गुड, बहुत अच्छा बोले आप। लेकिन अल्लाह ने हाथ भी दिए हैं इंसान को। जब आप दोस्तों के साथ बात कर रहे हैं, घर के कहते हैं और यार दिमाग ना खा मेरा, चल साइड पे हो, करते हैं हाथों का इस्तेमाल करते हैं। तो इतनी बड़ी आपने बात कर दी कि उसका हाथ मेरे गिरेबान तक ना पहुंचे, मैंने सिर्फ उसको उसकी औकात याद कराई है, ठीक है ना। क्योंकि लोग क्या बोला था, मैंने ये सोच गया कि वो मेरे साथ खड़ा है तो उसके साथ साथ खड़ा हो, इधर खड़ा हो, उधर खड़ा हो, जिधर मर्जी खड़ा हो, ठीक है। उसके खड़े होने से हाथ का क्या ताल्लुक है? हाथ ने तो आपकी जबान के साथ चलना है, ठीक। क्या ख्याल है जी? जबान के साथ चलना है ना। आप जो बात करोगे, आप डैड को कह रहे हो तो डैड पेरिस में तो नहीं बैठे ना, इट मीन्स कि डैड वो सामने खड़े हैं, सामने है ना, आमने सामने खड़े हैं ना। तो जब बंदा आमने सामने खड़ा होता है तो उसे बात करते हुए बंदा ये हाथों का इस्तेमाल नहीं करता, तो आपने क्यों नहीं किया? दोबारा करो, ये मसला नहीं कि दोबारा ना करो, लेकिन ये आपको सोचना चाहिए था बेटा। बॉडी लैंग्वेज, एक्सप्रेशन और डायलेक्ट डिलीवरी, ये तीनों चीज़ें इकट्ठी जब चलती हैं तो फिर एक्टिंग बनती है। आपने डायलेक्ट डिलीवरी की है, बेहतर की है, ठीक है। उसको परफेक्ट नहीं कह सकते हम, क्योंकि उसमें उतार चढ़ाव की सारी चीज़ें वो नहीं थी, पॉजेस कहाँ पे आने हैं, परफेक्ट और पक्का जुमला कहाँ पे देना था वो आपने उसमें भी कमी है, लेकिन बेहतर किया है, बेहतर किया है लेकिन परफेक्ट नहीं किया। उसके बाद आपकी जो फेस एक्सप्रेशन थे वो भी कुछ बेहतर रहे, ठीक है। डल भी नहीं थे, बहुत अच्छे भी नहीं थे, लेकिन यह है कि बॉडी लैंग्वेज तो आपने बिल्कुल ही हाथ ऐसे करके बोला है। इस तरह कभी एक्टिंग कभी किसी ने की? ड्रामे किसी फिल्म में ऐसे देखा कि करेक्टर ऐसे खड़ा होकर कह रहे हो तुझे मैं नहीं छोड़ूंगा, देख लेना तुम इधर आके देखो मैं मार दूंगा तुम्हें, इस तरह कभी हुआ? वो ये हाथों का इस्तेमाल,
इन चीज़ों का इस्तेमाल किया करें जब भी ऑडिशन हो। ऑडिशन का मतलब ये होता है कि आपके अंदर जो टैलेंट है आप निकाल के उसे दिखाएं, ताकि वो कोई फैसला कर सके कि आपको रखना या नहीं रखना। दोबारा टाइम नहीं मिलता जी, दोबारा कोई टाइम नहीं देता। एक दफ़ा जो आप कर गए उन्होंने उसी में ही आपको ढूंढना है। अगर आप उसमें आप नहीं मिलेंगे तो आपको नहीं बुलाना। ओके, बेस्ट ऑफ लक, दोबारा कर। टैग, मैंने कुछ गलत नहीं किया, बस इसको इसकी औकात याद करवाई है, क्योंकि यहाँ लोग सिर्फ उसी की इज्जत करते हैं जिससे डरते हैं, और जिसकी इज्जत नहीं करते उसकी इज्जत उतार कर सरे बाजार उतार। सॉरी डैड, मैंने कुछ गलत नहीं किया, बस इसको इसकी औकात याद करवाई है, क्योंकि यहाँ लोग सिर्फ उसी की इज्जत करते हैं जिससे डरते हैं, और जिससे नहीं डरते उसकी इज्जत उतार कर सरे बाजार उतार कर उसकी इज्जत सरे बाजार उतार कर उसके हाथ में पकड़ा। डैड, मैंने कुछ गलत नहीं किया, बस इसको इसकी औकात याद करवाई है, क्योंकि यहाँ लोग सिर्फ उसी की इज्जत करते हैं जिससे डरते हैं, और जिससे नहीं डरते उसकी इज्जत उतार उसकी इज्जत सरे बाजार उसकी इज्जत सरे बाजार उतार। ओके, डन डन, वेरी गुड वेरी गुड, बहुत अच्छे। चलो, आप में कम से कम ये देखा मैंने कि आप फौरन डायरेक्टर की या जो समझा रहा होता है उसकी बात को फॉलो करते हैं। एक अच्छे आर्टिस्ट की निशानी होती है कि जब उसे कोई समझाता है, जब उसे कोई बताता है तो उसे फॉलो करता है, फौरन पिक करता है उसकी बात को और फिर उसी तरह करके दिखाता है। आपने काफ़ी कोशिश की और उसमें कुछ कामयाब भी रहे आपने, कि जो मैंने आपको चीज़ें बताई कि आप इस तरह करो। आइंदा जब भी आपने कहीं पर जाना है, सॉरी देखो, दुनिया का हर काम सीखने से आता है, पता है आपको। अभी आपकी एज बहुत कम है और अभी जिस एज में आप हैं, इस एज में बस कोई ख़ास ख़ास कैरेक्टर जो स्पेशल लिखा जाता है वो होता है, क्योंकि ना आप वकील बन सकते हैं, ना आप सिपाही बन सकते हैं, ना आप थानेदार बन सकते हैं, ना आप बाप बन सकते हैं, ना आप दूसरे कैरेक्टर जो दुनिया के एक मेच्योर आर्टिस्ट मेच्योर बनता सकता है, जो मकसद 30 से लेके ऊपर कैरेक्टर्स होते हैं तकरीबन सारे 25-30 से, तो वो अभी आपको टाइम लगेगा वहाँ तक पहुँचने में। अभी आपके पास बहुत टाइम है, ये टाइम जो है आप इस टाइम में किसी से सीखें एक्टिंग, अगर इस फील्ड को ज्वाइन करना है तो पोटेंशियल है, आप कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन इसको आप सीखें। अगर सीखेंगे नहीं तो 10 साल के बाद फिर इधर ही खड़े होंगे ऑडिशन पे, लेकिन अगर सीखेंगे तो आप कहीं ना कहीं पहुंच सकते हैं। आपके पास बहुत अच्छा टाइम है, क्योंकि जिस टाइम से आपने स्टार्ट किया है और जिस टाइम से आपकी एक्टिंग स्टार्ट होनी है उसमें 4-5 साल का गैप है। इस 4-5 साल को आप धक्के खाने में मत गुजारें, ठीक है, सीखने में गुजारें। बॉडी लैंग्वेज सीखें, फेस एक्सप्रेशन इमोशन सीखें, डायलेक्ट डिलीवरी सीखें, किस तरह बोलना है, ठीक है, ये सारी चीज़ें सीखेंगे तो आपके लिए अगले आने वाला जो वक्त है उसमें आपके लिए बहुत आसानी होगी। बहुत शुक्रिया, थैंक यू। Please subscribe to this channel, eBox.